नमस्कार दोस्तों, आज सुबह जब मैं अपने घर से निकला तो एक तोता लेके जा रहा था और खरगोश भी था साथ में। वो मुझे बोला कि कुछ खरगोश ले लो या तोता ले लो। पहाड़ी चिड़िया का दाम था 1400 रुपया। देखिए, आपको वीडियो में दिखेगा। और खरगोश 500 रुपये जोड़ा करके बता रहा था। अच्छा था, देखिए आप लोग। ये देखिए पहाड़ी तोता, छोटा जात वाला, बहुत ही अच्छा था। 1400 रुपये जोड़ा बता रहा था। खरगोश से भी अच्छा था। आप लोग वीडियो में देखिए।